अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना। नमस्कार दोस्तों, यह फल अकेले ही किडनी रोगों, शुगर, खांसी, अस्थमा और गठिया को ठीक कर सकता है। कायफल में एंटीबैक्टीरियल गुण होता है जो इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाता है। कायफल का सेवन करने से शरीर के विषाक्त पदार्थ बाहर निकल जाते हैं, जिससे किडनी साफ रहती है। इसके अलावा यह मोटापे को भी कम करता है। इसके लिए आप 2 से 4 ग्राम कायफल की छाल के पाउडर को शहद के साथ सेवन करें। इससे खांसी, अस्थमा और गठिया के रोग ठीक हो जाएंगे। कायफल के तेल को किसी अन्य तेल के साथ मिक्स करके लगाने से त्वचा से कील मुहासे दूर होते हैं और त्वचा कांतिमय बनती है। दोस्तों, जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल अनुपम काया हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।